أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقضيه الإعطاء والجود إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف تلف منه الحال ولو كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا اسوہ رسول اور قرآن کے عنوان پر پانچویں تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں. ساری کوشش یہی ہے کہ مسلمان اپنے نبی کو پہچان لیں, اپنے نبی کو پہچان لیں, اس لیے کہ معرفت نبی ہی پر منحصر ہے ایمان کی فراوانی, ایمان کی زیادتی, ایمان کی ترقی. جتنا جو نبی کو پہچانے گا اتنا ہی اس کا ایمان مکمل ہوتا جائے گا, اور
صرف عقیدے کے اعتبار سے نہیں، اب تو نبی کو پہچاننا ضرورت زندگی بھی ہے، نبی کو پہچاننا ضرورت حیات بھی ہے۔ بہرحال کوشش یہی ہے کہ ہم سرکار رسالت کو قرآن کے نقطہ نگاہ سے دیکھیں، اور یہ معلوم کرنے کی کوشش کریں کہ ہم نے کہاں تک قرآن مجید سے اس ذات گرامی کو سمجھنے کی کوشش کی ہے۔ یہ بار بار تذکرہ اس معیار کا اس لیے ہے کہ قرآن کے نقطہ نگاہ سے پیغمبر کو دیکھیں، اس لیے ہے کہ قرآن سے ہٹ کر جس نے نبی کو دیکھا اس نے اپنی ذات پر نبی کا قیاس کیا، اس نے اپنے نفس پر نبی کا قیاس کیا، اور زیادہ بزرگی دی تو گویا ایک مقام رشد و ارشاد دیا، جیسے مرشدوں کو جگہ دی جاتی ہے، یا زیادہ اور ترقی کی تو ایک رہبر کا مقام دیا، زیادہ اور ترقی کی تو ایک مصلح کل کا مقام دیا۔ اور قرآن کی منزل کچھ اور ہے، قرآن کا منشا کچھ اور ہے۔ تو اس لیے ہم عوام کی رائے معلوم نہیں کرنا چاہتے ہیں کہ عوام کا نقطہ نظر کیا ہے، ہم مفکرین کی رائے نہیں معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ مفکرین کی فکر رسول کے متعلق کیا ہے، ہم دنیا کے مسلم سیاست دانوں سے نہیں پوچھ رہے ہیں کہ رسول کا مقام کیا ہے، اس لیے کہ ہر ایک اپنی سطح سے رسول کو دیکھے گا، اپنی سطح سے اپنے لیول سے رسول کو دیکھے گا، پہچاننے میں غلطی ہوگی اور نہ پہچان سکے گا۔ اس لیے بہترین معیار قرآن ہے، قرآن کی عظمت، قرآن کا وقار، قرآن کا احترام، قرآن کی منزلت مسلمانوں کے لیے لازمی ہے، اور اس کے علاوہ تو کوئی اور معیار مسلمانوں کے پاس نہیں ہے۔ بہرحال جیسا کہ ابھی آپ نے میری آنے والی مجلسوں کا اعلان سنا، عزیز آباد میں بوتراب مسجد میں، وہاں میں اسی عنوان پر گفتگو کر رہا ہوں 10 دن تک، کہ قرآن حرف آخر ہے، قرآن حرف آخر ہے، اور اس کو سمجھانے میں یقیناً کچھ وقت لگے گا، اور ہم کوشش کریں گے سمجھنے کی۔ خدا کرے کہ ہم اپنے مساعی میں کامیاب ہوں، اور اللہ یہ توفیق عطا کرے کہ ہم سب بیٹھ کر کسی صحیح نتیجے پر پہنچ سکیں، اس لیے کہ آنے والے دن بڑے مصروف دن ہیں، بڑے مصروف دن ہیں، امام کے چہلم کے دن ہیں، اور مجلسیں بھی کچھ زیادہ ہیں۔ بہرحال جتنی فرصت ہم کو ملے گی، جتنی دیر تک ہم گفتگو کر سکیں گے،
वो हजरात जो मजलिस में आएंगे या रिले में सुनेंगे, बहरहाल उनके लिए एक तरीका फिक्र होगा ये भी कि इस उन्वान पर किस तरह से गौर किया जाए और इस उन्वान के इर्द गिर्द कैसे गुफ्तगु की जाए। तो कुरान को मेयार बनाकर हम खत्मी मर्तबत को देखना चाहते हैं कि वो ज़ाते गिरामी निगाह कुरान में क्या है। मैंने शायद इन तकरीरों में एक से ज्यादा मर्तबा ये वाज़ह किया है कि इन मजलिसों का मकसद ये नहीं है कि कोई अपनी फिक्र को पेश करके अपनी राह पर लाए या तबलीग की कोशिश करे, यह मकसद नहीं है। मकसद यह है कि पढ़ा लिखा मजमा ये सोचे कि जो कुछ भी कहा जा रहा है वो कहां तक हक बजानिब है, और अगर है हक बजानिब गुफ्तगु तो इंसान को बदलने में देर नहीं लगती, उसकी फिक्र को बदलने में देर नहीं लगती, मौकफ को बदलने में देर नहीं लगती। वो खुद सोचता है कि जो कुछ गुजर गया वक्त गुजर गया, अब तो सही तौर पर सोचना चाहिए। तो हम गुफ्तगु कर रहे थे कुरान मजीद की एक मुख्तसर सी आयत के सिलसिले में कि जिसमें यह बतलाया गया कि तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल की ज़ाते गिरामी में एक मुकम्मल नमूना है, बशर्ते के खुदा और आखिरत पर ईमान हो, बशर्ते के अल्लाह पर और यौम आखिर पर ईमान हो, तो रसूल तुम्हारे लिए एक मुकम्मल नमूना है। और फिर वो इंसान जो अल्लाह का जिक्र मुसलसल करे वो यकीनन रहबरी पाता है। तो मैं इस अम्र की आज वजाहत करना चाहता हूं कि कुरान मजीद ने खत्मी मर्तबत के मौकफ को जब वाज़ह किया तो ये मौकफ आम इंसानों का सा नहीं था। यानी आम इंसान वो हैं कि जिनका कुछ वक्त नादानी में गुजरे, कुछ वक्त लहव लाइब में गुजरे, कुछ वक्त परेशान फिक्री में गुजरे, कुछ वक्त जवानी की नजर हो और कुछ थोड़ा सा वक्त गौर व फिक्र के लिए हो। आम इंसानों का ये हाल है। बेहतर से बेहतर सोहबत के बावजूद किसी की बचपने, किसी की तिफली को, किसी के बचपने को तो बुढ़ापे से नहीं बदल सकते। वो बचपन में तो बचपन ही की हरकत करेगा, वो जवानी में तो जवानी ही की हरकतें करेगा। तो मौसम जो मुअय्यन है तो इंसान मौसमों का पाबंद है, मगर खत्मी मर्तबत की ज़ात गिरामी के लिए एक अजीब बात यह है कि कुरान ने यह वजाहत की बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वज़ुहा
واللیل اذا سجا، روشنی گواہ ہے جبکہ عالم پر نور ہو جائے، رات گواہ ہے جبکہ دنیا پر سکون ہو جائے، دن کا استراب رات کا سکون، دن کی حرکت رات کا آرام، لیل و نہار کی گردشیں گواہ ہیں، ما ودعک ربک وما قلا، تیرے پروردگار نے کبھی تجھ کو اکیلا نہیں چھوڑا۔ تیرے پروردگار نے کبھی تجھ کو اکیلا نہیں چھوڑا، ما ودعک ربک وما قلا۔ شیر خارگی ہو، تفلی ہو، جوانی ہو، کہولت ہو، ضعیفی ہو، تیرا پروردگار ہمیشہ ساتھ رہا۔ جہاں رب ساتھ رہے وہاں پھر کیا امکان ہے کسی سہو کا، نسیان کا، خطا کا، غلطی کا، کسی قسم کا کیا امکان ہے؟ وہ کوئی موسم صحیح، کوئی زمانہ صحیح، خوشی صحیح، غم صحیح، رنج صحیح، مسرت صحیح، صلح صحیح، جنگ صحیح، تفلی صحیح، ضعیفی صحیح، وہاں امکان خطا ہے ہی نہیں، اس لیے کہ رب ساتھ ہے۔ ما ودعک ربک وما قلا، یہ تیسواں پارہ ہے قرآن کا۔ چھوٹے چھوٹے سورے ہیں، یہ سورہ سب کو یاد ہونا چاہیے۔ یہ سورہ ختمی مرتبت کی شان میں نازل ہوا ہے کہ نور گواہ ہے اور رات کا سکون گواہ ہے۔ ما ودعک ربک وما قلا، تیرے رب نے کبھی تجھ کو تنہا نہیں چھوڑا۔ تو اس کے معنی یہ کہ رب ساتھ ہے، رب ساتھ ہے۔ دیکھیے، رب تو سب کے ساتھ ہے، ایک ایک ذرے کے ساتھ رب ہے، ایک ایک سانس کے ساتھ رب ہے، اور تم سب کے ساتھ رب ہے۔ نحنو اقرب الیکم من حبل الورید، ہم تمہاری رگ گردن سے زیادہ قریب ہیں۔ مگر کسی کو بھی مخلوقات میں یہ کہہ کے سہارا دیا کہ تیرے رب نے کبھی تجھ کو اکیلا نہیں چھوڑا، ما ودعک ربک وما قلا، تیرے رب نے کبھی تجھ کو تنہا نہیں چھوڑا۔ کسی کے لیے یہ دعویٰ ہوا نہیں، چونکہ گفتگو چھڑ گئی تھی، رب تو سب کے ساتھ ہے، مگر یہاں خصوصیت یہ تھی، یہاں خصوصیت یہ تھی کہ کام لینا تھا ہدایت کا، اس لیے رب کا ساتھ ہونا ضروری ہے کہ ہادی میں امکان خطا نہ ہو، ہادی میں امکان خطا نہ ہو، ہدایت کرنے والے میں خطا کا امکان نہ ہو۔ اس لیے رب کا ساتھ رہنا ضروری ہے۔ یہ سورہ زحا، اور بچپن سے تذکرہ ہے کہ تم یتیم تھے، ہم نے تمہاری پرورش کی، تمہاری بے بضاعتی سے ہم پریشان نہیں ہوئے، بلکہ ہم نے تم کو مالدار کر دیا، ہم نے تم کو غنی کر دیا، تمہارے لیے ہم نے سہارے بنائے۔ یہ پورا سورہ ہے۔ جب کبھی بھی سورے پہ بحث ہوگی تو وہ ساری باتیں پڑھی بیان کی جائیں گی۔ اب صرف ایک آیت پہ گفتگو تھی کہ تیرے رب نے کبھی تجھے اکیلا نہیں چھوڑا، یہ سورہ زحا ہے۔ اس کے بعد سورہ طور، سورہ طور کلام مجید کا 52واں سورہ ہے۔
इस सूरे में इरशाद होता है फसबिर ले हुक्म रब्बिक, अपने रब के हुक्म का इंतजार कर या अपने रब के अहकाम पर राजी हो जा। इन्नका बेअयुनना, इसलिए कि तू हमारी निगाहों के सामने है। सूरह तूर, सूरह ज़ुहा, तेरा रब तेरे साथ है। सूरह तूर, तू मेरी निगाहों के सामने है, हर आन निगाहों के सामने है। तेरा बचपन, तेरी जवानी, तेरी ज़रीफ़ी सब साथ है। और उसके बाद सूरह जिन, ये कलाम मजीद का 72वां सूरह है और इस सूरे की आखिरी आयत यह है। आप मुझसे इस आयत को कई मरतबा सुन चुके हैं मगर दलील के लिए इसको पढ़ना फिर जरूरी है। मुझे आखिरी टुकड़े से फायदा उठाना है। इरशाद हुआ आलिमुल गैब फला युज़हिरु अला गैबिही अहदन इल्ला मन इर्तज़ा मिन रसूल, गैब का आलिम अपना इल्म गैब किसी को नहीं देता मगर उसको जिसको रसूलों में से मुर्तज़ा कर ले। रसूलों में से मुर्तज़ा कर ले उसको इल्म गैब देता है। فَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِنْ بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ رَصَدًا, یہ ٹکڑا ہے اس لیے کہ غیب کا علم دے کے اس کے ارد گرد نگرانی قائم کر دیتا ہے, اس کے سامنے, اس کے پیچھے, داہنے بائیں, उसकी निगरानी की जाती है कि फइन्नहू यस्लुको मिन बैन यदाई व मिन खल्फे ही रसदा, उसके आगे पीछे दाहने माएं निगरानी कायम कर दी जाती है। तो अब आपने देखा कि रसूल का मौकफ यह है कि उसकी हर आन निगरानी भी होती है, वो आंखों के सामने में भी है, उसको खुदा उसका तन्हा भी नहीं छोड़ता है। तो इतनी निगरानी के बाद, इतनी निगरानी के बाद फिर एक मर्तबा एक और आयत, वो सूरह यूनुस की आयत है। सूरह यूनुस कलाम मजीद का 10वां सूरा है। इरशाद हुआ मा तकून फी शानिन व मा तत्लू मिन हो मिन कुरानिन व मा तअमलूना मिन अमलिन इल्ला कुन्ना अलैकुम शहूदा। इरशाद हुआ तुम किसी हाल में रहो हबीब, या तुम कुरान पढ़ो या कोई अमल करते रहो, हम निगरान हैं। तुम किसी हाल में रहो, मा तकून फी शानिन व मा तत्लू मिन हो मिन कुरानिन व मा तअमलून मिन अमलिन इल्ला कुन्ना अलैकुम शहूदा, हम शहीद बने हुए हैं, हम निगरान बने हुए हैं, हम गवाह बने हुए, तुम किसी हाल में हो। अब ये आयतें आपको सब याद रहेंगी। सूरह ज़ुहा की आयत मा वद्दअका रब्बुका व मा क़ला, सूरह तूर की आयत फ़ज़बिर लिहुक्मि रब्बिका इन्नका बेअयुनना, सूरह जिन की आयत फ़इन्नहु यस्लुकु मिन बैन यदै व मिन खल्फिही रसदा, और ये सूरह यूनुस की आयत मा तकूनु फी शानिन व मा तत्लू मिन्हु मिन क़ुरानिन व मा तअमलूना मिन अमलिन इल्ला कुन्ना अलैकुम शहूदा, मगर हम निगरानी किए चले जा रहे हैं। अब ऐसा रसूल, अब ऐसा रसूल अखलाक इलाही का मजहर होकर किसी को नजदीक बुलाए तो हुक्म इलाही से नजदीक बुलाए,
किसी को दूर कर दे हुक्म इलाही से दूर कर दे, किसी को पास बिठाए तो हुक्म इलाही से पास बिठाए, किसी का दरवाजा मस्जिद में बंद कर दे तो हुक्म इलाही से बंद कर दे, किसी का दरवाजा मस्जिद में खोल दे तो हुक्म इलाही से दरवाजा खोल दे, किसी को अलम दे तो हुक्म इलाही से अलम दे, और किसी को कुरान की आयतें देकर भेजे तो हुक्म इलाही से दे। आपने देखा इतनी आयतें पढ़ी गईं फकत इस इस्तदलाल को कायम करने के लिए कि पैगंबर का अमल उनके ख्वाहिशे नफ्स का नतीजा नहीं है। ये ख्वाहिशे नफ्स कहते हुए भी बेचैनी होती है, कभी इसको भी समझाऊंगा। यानी पैगंबर की उस बशरियत का नतीजा नहीं है जो आप जैसी बशरियत है। ख्वाहिश नफ्स के लफ्ज को वापस ले रहा हूं मैं, तमाम मुफस्सरीन ने अगरचे लफ्ज इस्तेमाल किया है मगर नहीं, रसूल की ख्वाहिश नफ्स नबुव्वत के बाद अब ख्वाहिश इलाही है। नबुव्वत की मंजिल पर ख्वाहिश नफ्स रसूल के लिए ख्वाहिश इलाही है। तो आपकी तरह से बशरियत से कोई काम नहीं लिया गया, ऐसे मौके पर अब हमको जो गौर करना है वो उसवे रसूल पर गौर करना है। कुरान के नुक्ते निगाह से हम उसी सिलसिले पर गुफ्तगू कर रहे हैं, तो आज आपकी खिदमत में एक बात कह दें कि रसूल और आपका रसूल नहीं, नाम ले लूं जहमत तो होगी आपको नाम लेने के बाद, यानी मोहम्मद ये इंसान का नाम नहीं है, यह नाम है एक सिलसिले का, यह नाम है एक सिलसिले का कि इस सिलसिले में अगर किसी ने किसी मकाम पर जंजीर के किसी टुकड़े को बिखेरने की कोशिश की फिर मोहम्मद समझ में नहीं आते। फिर समझ में नहीं आते। इसको अब याद रखें ताकि यह जुमला मेरी आने वाली तकरीरों में काम आए। मोहम्मद नाम है एक सिलसिले का, उसमें आदम भी है, नू भी है, इब्राहिम भी है, मूसा भी है, अब्दुल मुत्तलिब भी है, हाशिम भी है, अब्द मनाफ भी है, अब्दुल्लाह भी है, आमिना भी है, अबू तालिब भी है, फातिमा बिनत असद भी है। यह सिलसिले का नाम है जो ऊपर से आया, फिर अली भी है, फातिमा भी है, हसन भी है, हुसैन भी है, जैनुल आबिदीन में है, जो आगे बढ़ गया। एक सिलसिले का नाम है, इसको हर नौजवान याद रखे। जहां जहां आवाज पहुंच रही है वो इस जुमले को वेर्द कर ले कि एक सिलसिले का नाम है मोहम्मद, और इस सिलसिले को कुरान ने सूरह अहजाब में वाज़ह किया, सूरह अहजाब में वाज़ह किया, और दो आयतें साथ आई, दो आयतें साथ आई। यहां एक सेकंड के लिए आपकी फिक्र को मैं मुंतकिल करूंगा। हम मुसलसल आयतें पढ़ते हुए आए कि खुदा की निगरानी है। हम उन आयतों से अपने सिलसिले कलाम में आइंदा फायदा उठाएंगे। आज तो सिर्फ ये कह के आगे बढ़ रहे हैं कि कोई अमल इनका गलत नहीं होता, इतनी निगरानी है। शिबली नौमानी ने सीरतुल नबी में लिखते हुए यह कहा कि आम तौर पर रसूल को बच्चे बहुत पसंद थे,
इसलिए हसन हुसैन को भी प्यार करते थे। और आम तौर पर बच्चों को गोद में उठा लेते थे, इस तरह से हसन हुसैन को भी उठा लिया। और लड़कियों को बहुत ज्यादा चाहते थे, इस तरह से फातिमा को भी प्यार करते थे। तो ये जुमले हमारे फिक्र में हैं कि एक उसवतुर रसूल लिखने वाला, सीरतुन नबी का लिखने वाला, वो इस अंदाज में गुफ्तगू करे कि जिसके लिए जात वाजिब ये कहे कि हम निगरा हैं, हम निगरा हैं, तो वाकया ये है कि वो रहमतुन लिल आलमीन थे, हर बच्चे को चाहते थे, और वाकया ये है कि वो रहमतुन लिल आलमीन थे, हर बेटी को चाहते थे, मगर किसी बेटे को ये नहीं कहा कि अंता मिन्नी व अना मिन, तू मुझसे है मैं तुझसे हूं, और किसी बेटी को यह नहीं कहा कि तू मेरी जिगर का टुकड़ा है, जो तुझको ईजा दे वो मुझको ईजा देगा, जो मुझको ईजा देगा वो खुदा को ईजा देगा। वो रहमतुन लिल आलमीन है, उनको सबसे मोहब्बत, सबसे मोहब्बत, मगर खुसूसियात सबकी अलग अलग हैं। और अगर हिफ्ज मरातिब न हो तो मौलाना रूम ने कहा, गर हिफ्ज मरातिब नकुनी जिंदगी, जहां मरातिब का हिफ्ज नहीं होता वहां आदमी आदमी नहीं रहता, जिंदगी हो जाता है। तो गुफ्तगु यह हो रही थी कि कुरान ने एक सिलसिले को कायम किया और बताया कि सिलसिला देखो ये है, और वो सूरह अहज़ाब में आया और वो दो आयतों में आया, और वो दो आयतें सब आपकी पढ़ी हुई आयतें हैं, मगर सिलसिला मुझे बतलाना है इसलिए आयतों को याद दिला रहा हूं। एक आयत आपको याद है और एक आयत आपके जहन में नहीं है, मगर सिलसिले से है, एक आयत के बाद दूसरी आयत है, सिलसिले से है। पहली आयत यह है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लू अलैहि व सल्लमू तस्लीमा। एक आयत, उसके बाद ही की आयत यह है, इन्नल लजीना यूजून अल्लाह व रसूलहू लानहुमुल्लाह फिद दुनिया वल आखिरा व अअद्द लहुम अज़ाबम मुहीना। ये दो आयतें साथ हैं, पहली आयत आए दुरूद है, दूसरी आयत आए अजियत है, कि जो अल्लाह को और उसके रसूल को ईजा दे उस पर खुदा लानत करता है दुनिया में और आखिरत में, और उसके लिए दर्दनाक अजाब तैयार करता है। उससे पहले दुरूद की आयत है कि अल्लाह और उसके मलाइका दुरूद भेजते हैं रसूल पर, तुम भी दुरूद भेजो। तो अब आपने देखा कि एक आयत के बाद दूसरी आयत ने आकर यह बतलाया कि अब अगर कोई इस सिलसिले में रसूल के बाप को या दादा को या परदादा को काफिर कहे तो वो रसूल को अजियत दे रहा है, वो रसूल का मूजी है, लानत इलाही में गिरफ्तार है। इस तरह से आभा का तस्करा किया कि नबी को अजियत न दो, औलाद का तस्करा किया कि इन पर दुरूद भेजो। ये अजीब मंजिल है सूरह अहज़ाब में कि पहला मरहला दुरूद का है, दूसरी आयत अजियत, वो लोग जो रसूल को अजियत दें, वो लोग जो रसूल को अजियत दें। तो इसकी तफसीर मासूम ये फरमाते हैं कि रसूल को अजियत देने के लिए ये कहा गया कि तेरा बाप तो काफिर था,
इससे बड़ी दिल को पैगंबर के तकलीफ होती थी, दिल को तकलीफ होती थी पैगंबर। आज भी किसी के दिल को अगर तकलीफ देना हो तो आजमा के देखो, तो आजमा के देखो कि कितनी तकलीफ होती है। चे जाए के जो नाम हो एक सिलसिले का, के जो तहारत का सिलसिला हो, पाकी का सिलसिला हो, तकदीस का सिलसिला हो, कुद्दूसियत का सिलसिला हो, तो उस सिलसिले में शुबहात का पैदा करना और ये कहना कि ये तो गुमराह थे, ये गोया नबी को अजियत दी। तो कुरान मजीद ने दोनों आयतों को साथ कर दिया। पहली आयत में अबना को बतलाया कि सिलसिला कहां तक जाएगा, दूसरी आयत में आबा को बतलाया कि खबरदार इनके लिए कुफ्र की गुफ्तगू न हो, कल्ब रसूल को अजियत होगी। और अजियत को रसूल की अपनी नजदीकी तमाम की वजह से कि मैं साथ हूं, मैंने कभी तुझको तन्हा नहीं छोड़ा, उस बिना पे कहा कि तुझे अजियत नहीं हुई, मुझे हुई। ज़ाते वाजिब हर मलाल से बुलंद है, ज़ाते वाजिब हर रंज से बुलंद है, ज़ाते वाजिब को हर फिक्र से दूर समझा जाना चाहिए। मगर इरशाद हुआ नहीं, इन्ना लजीना यूजून अल्लाह, वो लोग जो अल्लाह को अजियत देते हैं, अल्लाह को अजियत देते हैं। अल्लाह को अजियत होती है, अजियत होती है अल्लाह, हाँ होती है जब रसूल को अजियत होती है, जब रसूल को अजियत होती है, और जब कोई रसूल के आबाओ अजदाद के मुतालिक बदकलामी करता है तो रसूल को अजियत होती है। इसलिए ये ताहिर घराना, ये ताहिर घराना है, जिस ताहिर घराने के इस बात के लिए और जिस सिलसिले को साबित करने के लिए कि मोहम्मद एक शख्स का नाम नहीं है, एक सिलसिले का नाम है। इमाम सादिक ने जब जियारत पढ़ी है हुसैन की तो इसी सिलसिले को कायम करने के लिए कहा, अशहदु अन्नका कुंता नूरन फिर असलाब शामिका वल अरहामिल मुतहरा लम तुनजिसकल जाहिलियत बिअंजाओ सहा वलम तुलबिसक मिन मुदलहिम मौत सियाबा। मैं गवाही देता हूं कि तू पाक सुलबों में नूर था, तू ताहिर रहमों में नूर था, और इसी तरह से तू मुंतकिल होता रहा। तो देखा आपने इस सिलसिले को साबित किया करबला ने। मैंने रहमत दी और मसले को मैंने यहां तक आपकी खिदमत में वजाहत के साथ पेश किया। अब रहा ये कि इब्राहिम के बाप बुतराश थे तो मामूली इंसान तो यकीनन इस तफसीर को या इस तफसील को कबूल कर लेगा, मगर आले इब्राहिम कबूल नहीं करेंगे। जिनको आले इब्राहिम से ताल्लुक है वो इस तफसील को कबूल नहीं करेंगे। इस वास्ते कबूल नहीं करेंगे कि लुगत अरब में अब अलिफ बे फकत बाप के लिए नहीं है, कबीले के सरदार के लिए है, बुजुर्ग खानदान के लिए है, जो रईस हो अपने तमाम मुआशरे का उसके लिए कुरान ने लफ्ज अब इस्तेमाल किया है, लुगत में इसी तरह से है। और अगर आपको और ज्यादा समझना है
तो एक छोटी सी आयत आपको याद दिलाता हूं मेंबर पर, ताकि आप सब याद रखें। इरशाद हुआ पैगंबर को, पैगंबर को इरशाद हुआ कि इन सब लोगों से कहो कि पैरवी करें, पैरवी करें, मिल्लत अबीकुम इब्राहिम, तुम्हारे बाप इब्राहिम की मिल्लत पे चलो। फासला है 3000 बरस का पैगंबर में और इब्राहिम में। मिल्लत अबीकुम इब्राहिम, यह कुरान है, तुम्हारा बाप इब्राहिम, किसी का बाप है इब्राहिम अरब में खत्मी मर्तबत के जमाने में? तो आपने देखा सरदार को, कबीले के खानदान के बुजुर्ग को जो सबसे बड़ा हो उसको कुरान ने अब कहा तुम्हारे बाप इब्राहिम की मिल्लत की पैरवी करो। तो इस तरह से लफ्ज अब हमेशा बाप के लिए, हकीकी बाप ही के लिए इस्तेमाल नहीं होता है। और आज भी लुगत अरब को जानने वाले नहीं बल्कि अरब के शहरों में फिरने वाले रास्तों पे अगर जाएं तो वहां एक दूसरे किसी बुजुर्ग को हटाते हुए वो कहेगा या आबा। आज भी कहीं बाजारों में जाके देखिए, बाबा जरा हटो, तो आप ये कहेंगे ये उसका बाप है, ये अरब की गुफ्तगु है या आबा, अरे मेरे बाप जरा हटो। कबीले के सरदार को आप कहते हैं, बुजुर्ग को आप कहते हैं, जो उम्र में बड़ा हो उसको आप कहते हैं। इस तरह से वो कबीले का सरदार जो बुत तराशता था उसको इब्राहिम ने कहा कि कद जानी मिनल इल्म मालम याते का फतबिनी अहदे का सिरातन सवीया। बाबा, ए मेरे बाप, ए मेरे बाबा, ए मेरे अब, जो कुछ भी कहा जाए, या अबत कद जानी मिनल इल्म मालम याते का, मेरे पास वो इल्म आया है जो तुझे हासिल नहीं है, मेरी पैरवी कर, मैं तुझे सीधी राह पर पहुंचा दूं। तो इस एतबार से गुफ्तगु समझने के काबिल है। वो ये कि अब जो जरा सा इस सिलसिले से अलग हो वो तो यही कहेगा कि इब्राहिम के बाप का नाम आदर है, मगर जो सिलसिले से मुताल्लिक है वो कहेगा इब्राहिम के बाप का नाम तारुक है। तो अलिफ रे खे तारुक, और वो मुवाहिद थे और औसिया में से थे हजरत नूह के। तो आले इब्राहिम बर्दाश्त नहीं करते इस बात को कि कोई इब्राहिम के बाप को काफिर कहे। आले इब्राहिम बर्दाश्त नहीं करते कोई इस बात को कि इब्राहिम के बाप को कोई काफिर कहे। तो आले मोहम्मद कैसे बर्दाश्त करेंगे अगर कोई मोहम्मद के बाप को काफिर कहे? आप मेरे समान है, ये एक अजीब मंजिल है। इसलिए लफ्ज पर ज्यादा आपकी तवज्जो रखी गई और यह कहा गया कि वहां बाप का लफ्ज आया है। नहीं, बाप का लफ्ज कई माना में इस्तेमाल होता है और आज भी अरब के बाजारों में हर बुजुर्ग के लिए यह लफ्ज इस्तेमाल होता है। तो खत्मी मर्तबत एक सिलसिले से मुताल्लिक है, उस सिलसिले की कोई कड़ी कहीं भी कमजोर पड़े तो सिलसिला कमजोर होता है। इसलिए अमीरुल मोमिनीन ने यह तारीफ की थी नबुव्वत की कि तनाव सकत हम कराओ मुल असलाब इला मुतहरातिल अरहाम। अंबिया वो हैं कि करीम सुलबों ने इनको ताहिर रहमों में मुंतकिल किया है। ये कौन कह सकता है? ये वही कह सकता है जो मिजाज आशनाए रिसालत, जो उस सिलसिले से आगाह हो, जो जाने और जानकर उस पर अमल करने की कोशिश करें।
तो अब आज हमने इस रुख पर गुफ्तगू शुरू की कि वो उस्वाए रसूल के जिसको कभी कभी इंसान अपनी बशरियत के पैमाने पर जांचता है, उस उस्वाए रसूल को इस अंदाजे पर जांचना है कि खुदा निगरान है, खुदा साथ है, उसने कभी तन्हा नहीं छोड़ा, उसकी निगाहें लगी हुई हैं, इर्द गिर्द रसद बंधी हुई है, मलाइका निगरानी कर रहे हैं, वो अपने हबीब को इस हाल में नहीं छोड़ता कि आने वाहिद के लिए नबी पर गफलत का इल्जाम आ जाए। बड़ी अजीब गुफ्तगू है और ये मेरी आज की फिक्र का आखिरी हिस्सा है, चूंकि तो उतनी देर के लिए हम पर तकलीफ इताअत नहीं रहेगी। अब हम पर हुक्म नहीं है कि इताअत करो, नबी गाफिल है। आप समझे, इसलिए कि आयत है कुरान की, ला तुते मन अग़फ़लना क़ल्बहु अन ज़िक्रिना, खबरदार उसकी इताअत न करना जिसका दिल हमारे जिक्र से गाफिल हो जाए। ला तुते मन अग़फ़लना क़ल्बहु अन ज़िक्रिना, खबरदार उसकी इताअत न करना जिसका दिल हमारे जिक्र से गाफिल हो जाए। आने वाहिद के लिए अगर नबी पर गफलत तारी हो जाए तो हमसे तकलीफ इताअत गई। अब हम मुकल्लफ नहीं है कि हम इताअत करें, इसलिए कि वो गाफिल है। तो अब नबी की पूरी जिंदगी में वो गाफिल नहीं, जिंदगी में वो गाफिल नहीं, न सेहत में गाफिल है, न बीमारी में गाफिल है। किसी मंजिल पे गफलत नहीं है। ला तुते मन अग़फ़लना क़ल्बहु अन ज़िक्रिना, खबरदार इताअत न करना उसकी जिसका दिल हमारे जिक्र से गाफिल है। वत्तबा हवाहु, उसने हवा की पैरवी की है, वह कान अमरहु फुरता, उसका अमर इफ़रात पे चले गया। तो जहां गफलत पैदा हो जाए वहां वो मुताव नहीं है। मीम तौ अलिफ ऐन, मुताव यानी जिसकी इताअत लाजिम है, मुती इताअत करने वाला, मुताव जिसकी इताअत की जाए। अगर गाफिल है तो अब उसकी इताअत नहीं, इसलिए नबी में गफलत नहीं, नबी में गफलत नहीं, जिंदगी में नहीं, नहीं बादे मौत भी नहीं। आज भी नबी गाफिल नहीं, इसलिए कि इताअत नबी की लाजिम है। देखिए बड़ी अजीब मंजिल है, देखिए बड़ी अजीब मंजिल है। अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो। रसूल तो नहीं है, गाफिल है, मौत की नींद सो रहा है। अगर ये अकीदा हो जाए तो उसके माना ये इताअत साकित हो गई। इताअत साकित हो गई, इस वास्ते आज भी गाफिल नहीं है और कयामत तक गाफिल नहीं है। और गाफिल न होने पर सूरह तौबा की ये आयत दलील है। उले मलू, अरे रसूल इनसे कह दो ये जो चाहें अमल करें, जो चाहें अमल करें। फसयर अल्लाह हो अमलकुम व रसूलहु वल मोमिनून, अल्लाह उनके अमल को देख रहा है, रसूल देख रहा है, साहिबान ईमान देख रहे हैं, गाफिल नहीं है, देख रहा है। हो गई गुफ्तगू जाहिर है। आज अब इसके बाद ये आखिरी जुमला, निगाह खुदा में रसूल, निगाह मोहम्मद में हम। आप समझ गए, निगाह खुदा में रसूल, आने वाहिद के लिए वो काफिल नहीं हो सकता।
निगाह मोहम्मद में हम, होशियार रहो, बेदार रहो, खबरदार कहीं तकलीफ इताअत साकित में हो जाए और तुम घबरा न जाओ रसूल को गाफिल जानकर। इसलिए जाते रिसालत को कुरान के पैमाने में अगर समझना हो तो इस अंदाज से देखना पड़ेगा कि वो जो आज भी है और देख रहा खत्म हुई गुफ्तगु, वक्ते रहलत था रसूल का, वक्ते रहलत था रसूल का। एक बात अर्ज करूं, आज है रसूल हमको देख रहा है, नहीं आज हमको देखते हुए हमारी नस्लों को देख रहा है, हमको देखते हुए हमारी नस्लों को देख रहा है, हमारी नस्लों को देखते हुए उनकी नस्लों को देख रहा है। नबी की दूरबीन निगाह कयामत तक देख रही है, इसलिए कि पूरी उम्मत पर नबी शहीद है। पूरी उम्मत पर नबी शहीद है, पूरी उम्मत पर नबी गवाह है। अगर ये गुफ्तगू समझ में आई तो आइए सिलसिले से न हटें। रसूल का वक्त रहलत था और एक मर्तबा जब बेटी को रोता हुआ देखा जाते रिसालत ने कि फातिमा रो रही हैं, तो कहा जहरा आइन वलदी अल हुसैन, हुसैन कहां है? तो अर्ज किया बाबा आपके कदमों से लिपट के रो रहा है। दोनों हाथ फैला दिए और कहा हुसैन वो तेरी जगह नहीं है, ये सीना तेरा मकाम, ये कह के सीने पर लिटा लिया और उसके बाद दहने अकदस पे बोसा दिया और एक जुमला कहा, वही जुमला याद रखने के काबिल जुमला, तारीख का जुमला, का अन्नी बेरासे का ओहदिया इला यजीद, बेटा मैं देख रहा हूं कि तेरे सर को यजीद के पास तोहफतन लेके जा रहे हैं, तोहफतन लेके जा रहे हैं, मैं देख रहा हूं, का अन्नी मैं देख रहा हूं कि तेरे सर को यजीद के पास तोहफतन लेके जा रहे हैं। सब्रन या अब्दुल्लाह, हुसैन सब्र करना, इस जुमले के बाद भी है कोई माजरत करने वाला शाही की तरफ से और मुलुकियत की तरफ से जो ये कहे कि गलती हो गई इज्तिहादी, कोई है माजरत करने वाला शाही की तरफ से जो ये कहे कि नहीं वो गलती तो इब्ने ज़ियाद की थी, यजीद ने तो अहले बैत को बड़े एहतराम से वापस किया, पैगंबर की हदीस में जुमला इब्ने ज़ियाद का नहीं है। ये खुदा के लिए समझने की कोशिश कीजिए, इब्ने ज़ियाद का नाम नहीं है पैगंबर की हदीस में। कान्नी बेरा से का ओहदिया इला यजीद, मैं देख रहा हूं कि यजीद के पास तेरा सर जा रहा है। तो अब इस तरह से निगाह रसूल में उस सर का क्या मकाम है और तश्त तिला में रखने वाले का क्या मकाम है। यही वजह थी कि अब्दुल वहाब सफीर रूम ने कहा, अमीर मेरा सिन 85 बरस का है और मैंने अपनी जवानी में हुसैन का बचपन देखा है और मैंने मदीने में देखा है कि ये बच्चा जब कभी दौड़ के नाना के पास आता तो इसका नाना गोद में उठा के इसके दहने अकदस के बोसे लेता और तू छड़ी रख रहा है। इलाही व सैयदी व मौलाया व रब्बी, खुदावंद हमको कामिल ईमान, हमारे हवाइज दीनी दुनियावी बल्ला मिल्लत को मुत्तहिद कर, मुमलकत को मुस्तहकम।